इंजीनियर जनक भारद्वाज फिर एक नई प्रॉब्लम के साथ। दोस्तों हमारे पास स्विफ्ट डिजायर गाड़ी आई है। हमारे पास स्विफ्ट डिजायर हो, मारुति 800 हो, BMW हो, पोर्शे हो, जो मर्जी गाड़ी हो दोस्तों, जो इसमें प्रॉब्लम है वो सब में सेम रहती है। और ये मोस्ट कॉमनली 99% प्रॉब्लम आती है आपकी, एक आपका मोड ऑफ करने की वजह होती है, दूसरा आपका पेड़ के नीचे आप गाड़ी को खड़ी करते हैं, जो आपका डस्ट पार्टिकल जो आपके लीव्स पत्ते हैं गिरते हैं उस वो वजह रहती है, वो जो नॉइस प्रोड्यूस हो रही है। तो आप वीडियो में बने रहें और देखें कि किस तरह से ये प्रॉब्लम है, और आप इस प्रॉब्लम को घर बैठे ही खुद सॉर्ट आउट कर सकते हैं बिना सर्विस स्टेशन जाए। तो बने रहें वीडियो में और देखें और आए आप, क्योंकि हमारे पास सर आए हैं, काफ़ी इरिटेट हो रहे हैं इस नॉइस से। हमारे सर काफ़ी इरिटेट हो रहे हैं, तो उस प्रॉब्लम में को हम सॉर्ट आउट करके आज आपको भी सिखाएंगे दोस्तों। जो ग्लो बॉक्स है इसको हमने रिमूव करना है। इसके पीछे दोस्तों, ग्लो बॉक्स के पीछे हमारा एसी कंपार्टमेंट जो रहता है, और साथ में ही यहाँ पे हमारा एसी का फिल्टर, एसी फिल्टर जो रहता है, ये चीज़ रहती है दोस्तों। एसी फिल्टर जो क्लीन आपकी एयर है वो हमारे कंपार्टमेंट में आए, और दोस्तों यही से ही आपका एंटर करता है जो भी अगर माउस एंटर हो जाए या फिर गाड़ी में जो लीफ पत्ते गिर रहे हैं वो यहाँ इसकी हेल्प से, यहाँ से जो आपका क्लियरेंस है, इस क्लियरेंस की वजह से गिर के इलेक्ट्रिक मोटर पे चले जाते हैं, और वहाँ पे क्या हो जाते हैं, कलेक्ट हो जाते हैं। कलेक्ट होने की वजह से जैसे आप गाड़ी के एसी को देखिए दोस्तों, गाड़ी के एसी के फैन को ये देखिए दोस्तों, किस तरह से आपकी नॉइस आ रही है दोस्तों, ये सुनिए दोस्तों, कितनी गंदी साउंड आ रही है दोस्तों। और ये वजह मैं आपको अभी क्लियर करता हूँ दोस्तों, ये किस वजह से आपकी नॉइस इस तरह की आ रही है। तो दोस्तों मोस्ट कॉमनली जो हमारी इलेक्ट्रिक मोटर है, आपके लेफ्ट साइड जो कंपार्टमेंट है यहाँ पे आपकी फिटेड रहती है, और इसमें दोस्तों मोस्ट कॉमनली जो हमारे बोल्ट हैं, इसमें स्क्रू टाइप के स्क्रू रहते हैं। ये हमारे 8 mm या 10 mm के होते हैं, ये हमारे बिल्कुल इसके नीचे रहते हैं। इनको आपने रिमूव करना है, घर पे आप इसको रिमूव कर सकते हैं। और इस इलेक्ट्रिक मोटर को आपने देखो दोस्तों बाहर निकालना है। ये देखिए, ये जो आपका जो डस्ट है, लीफ पत्ते हैं, ये या तो विद द हेल्प ऑफ जो चूहे हैं उनकी हेल्प से अंदर आते हैं, और एक आपकी गलती, एक छोटी सी आपकी गलती की वजह से भी ये एंटर करते हैं अंदर को। उस गलती को मैं आपको दिखाऊंगा, तो दोस्तों वीडियो में बने रहें। वो गलती क्या है जिसकी वजह से आपके माउस एंड लीफ जो एंटर कर जाते हैं एसी को चैम्बर में, जो हमारे कंपार्टमेंट में कर जाते हैं एंटर। तो बने रहें वीडियो में और देखते रहें। इसको हम क्लीन करेंगे। क्लीन करने के बाद, इसको फिट करने के बाद दोस्तों फिर हम नेक्स्ट आपको बताएंगे कि क्या वजह है। ये कंपार्टमेंट को आपको बिल्कुल साफ़ करना है अंदर तक। ये देखिए काफ़ी आपके इसमें डस्ट निकल रही है, तो इसमें कोई ऐसा खर्चे वाला काम नहीं है दोस्तों, बिल्कुल घर बैठे आप इस काम को कर सकते हैं। तो सर फाइनली हमारा काम हो गया है, इस पे वर्क जो किया हमने। सर गाड़ी का एसी ऑन करके देखिए सर, अब और पहले की आवाज़ में फ़र्क। हाँ, अभी काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है। अब इसमें आवाज़ जो एक्सटर्नल डिस्टर्बेंस टाइप की आवाज़ जो आ रही थी, इंटरनल डिस्टर्बेंस, और वो अब बिल्कुल ही ख़त्म है पूरी तरह से, जैसे कि इन्होंने बताया अभी जनक जी ने। दोस्तों तो फाइनली मैं आपसे ये डिस्कस करूँगा जो ये प्रॉब्लम आज आती कैसे है। जो ये प्रॉब्लम आती है इसके साथ आप टच में रहना। जब भी आप गाड़ी को दोस्तों अपने ऑफ करोगे, गाड़ी को खड़ी करोगे, कुछ को इलेक्ट्रिक जो हमारा मॉड्यूल होता है इलेक्ट्रिक होता है, कई मैनुअल होते हैं दोस्तों, जो भी ध्यान वायर जो इसका वेंट होता है चेंज होता है। तो दोस्तों आप जब यहाँ पे आपको दिख रहा है सर्कुलेट हो रहा है, जो कार बनी है, कार के बीच में एरो दिख रहा है, सर्कुलेट हो रहा है, आपने इसको सर्कुलेट में रखना है। इसको सर्कुलेट में रखना है, जो हमारा बेंट है वो बंद रहेगा, और जो इंटरनल कंपार्टमेंट की हवा है वो हमारे कंपार्टमेंट में घूमती रहेगी इस वजह से। और दूसरा आप इसको क्लिक करेंगे दोस्तों, ये देखिए, इसका मतलब है दोस्तों जो एटमॉस्फेरिक एयर है, जो बाहर की एयर है, वो आपकी गाड़ी में एंटर करती है। ये इस वजह से होता है जब हम इस मोड पे इसको रखते हैं तो हमारा जो बेंट है, बेंट का जो आपका जो डोर रहता है वो ऑफ हो, इसमें ओपन हो जाता है, और जो हम सर्कुलेट करते हैं उसमें ऑफ हो जाता है। तो अगर ओपन रखोगे आप दोस्तों, ये ओपन का आपका मोड है, इसमें रखोगे तो आपका जो भी आपका डस्ट है,
आपका जो माउस है वो सारा एंटर कर जाएगा गाड़ी में। तो हमेशा गाड़ी में आपने इसको इस मोड पे रखना है दोस्तों। जब ऑफ करते हो गाड़ी को, ये मोड रहना चाहिए। इसमें आपका वेंट का जो डोर है वो बंद हो जाएगा और कुछ भी अंदर नहीं करेगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट जरूर करें दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपके साथ हम ऐसी वीडियो में बने रहेंगे दोस्तों। हमें और वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत